जैसे जैसे मैं बड़ा हो रहा हूँ मुझे प्राइवेसी की जरूरत है। लेकिन मम्मा ने मेरी कोई प्राइवेसी रहने ही नहीं देनी है। मैं जब सो रहा होता हूँ, कुछ काम कर रहा होता हूँ, मम्मा मेरी वीडियो बनाने लग जाती हैं। एक तो जिंदगी में सुकून नहीं रहा, हर टाइम बेसुकून रहता हूँ। टेंशनें इतनी ज्यादा हो गई हैं, हर टाइम टेंशन में बैठा रहता हूँ, परेशान रहता हूँ। अब बड़ा होता जा रहा हूँ, टेंशनें भी बढ़ती जा रही हैं। 1001 टेंशन होती है मुझे, लेकिन मम्मा को समझ में ही नहीं आता। मम्मा को बस अपनी वीडियो की पड़ी होती है, मेरी फीलिंग्स के बारे में मम्मा सोचती नहीं है। आप लोग जरा मम्मा को समझाए, मुझे थोड़ी सी स्पेस दिया करें, थोड़ी प्राइवेसी चाहिए मुझे, अब मैं बड़ा हो गया हूँ।